बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। पुणी राज्य को जोड़ा लघुचाप भय आसंता 25 और 29 रे दुईटी लघुचाप नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। आहरी हेब अति भीषण वर्षा, आज हेब वज्रपात वर्षा, आसंता काली ठारू राज्य में पुणी हेब प्रबल वर्षा। एसबू जिला को सतर्क सूचना, अक्टोबर रे आसीपारे बात्या। हेलो फ्रेंड्स, मु सत्य आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल। तेबे याकु नै कोन रहुछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे जानिबा। ता पूर्वरु एई वीडियो गोटे लाइक करंतु, जदि पाउछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर एई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर एई चैनल को सब्सक्राइब करनाती, तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे पश्चिम केंद्र बंगोपसागर और उत्तर पश्चिम एवं यार पार्श्ववर्ती अंचल उपरे सृष्टि होता घूर्णिबलय घनीभूत होई आसंता 25 तारिख में लघुचाप परिणत हेब। यह प्रभाव में राज्य में वर्षा जारी रही। अन्यपटे रविवार ढेंकानाल में 22 मिलीमीटर वर्षा होता बेले संबलपुर में 16.2 मिलीमीटर, भुवनेश्वर में 14, कोरापुट में 12, मालकानगिरी में 12.4, कटक में 6.8, तालचेर में 5, खोर्धा में 6, दारिंगबाड़ी में 4 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर। आज सकाळु सकाळु राज्यर विभिन्न जिले में वज्रपात वर्षा होइछे। तेबे आसंता काली ठारू राज्य में पुणी हेब प्रबल अति प्रबल वर्षा। तेबे एइभली पाग अगस्त पर्यंत लागि रहबो बोली पानीपाग विभाग तरफ सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। एथिबे संपूर्ण जिला को सतर्क करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग केन्द्र। तेबे कलाहांडी, कंधमाल, गंजाम और पुरी रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा बेले एसबु जिला को ऑरेंज वार्निंग दे जाइछे। सेहिभली गजपति, मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, नवरंगपुर, कटक, खोर्धा, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा और नयगढ़ रे प्रबल वर्षा हेब। तेणु एसबू जिला को येलो वार्निंग जारी होइछे। तेबे 24 तारिख में बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, बौद्ध, सोनपुर, नयगढ़ आदि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। एसबू जिला को ऑरेंज वार्निंग और गंजाम, खोर्धा, कटक, ढेंकानाल, अनुगुल, देवगढ़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, बरगढ़, सुंदरगढ़, नुआपड़ा रे प्रबल वर्षा हेब। तेबे आज राति आसंता काली राति पर्यंत बरगढ़, बलांगीर, नुआपड़ा, पुरी आदि जिले में प्रबल वर्षा होई पारे। एथिबाई ए सब जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होइछे। सेहिपरि नवरंगपुर, कलाहांडी, बौद्ध, सोनपुर, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ रे प्रबल वर्षा सहित ए सब जिला को येलो वार्निंग दे जाइछे। तेबे आसंता 25 तारिख में अभ्यंतरीण और उपकूल ओडिशार किछि जिले में अति भीषण वर्षा बोली पानीपाग केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना दिया जाइछे। तेबे एथिरा बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नै, जहाँकि आगको पुणी आसुची आउ दुईटी लघुचाप। अक्टोबर रे होई पारे बात्या। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ अपडेट सहित। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।